गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। हम आपके लिए लेके आए हैं वॉशिंग मशीन को फुल रिपेयर कैसे करें, यानी कि मोटर चेंज कैसे करें, इसका टाइमर चेंज कैसे करें और गियर बॉक्स कैसे चेंज करें। जब वॉशिंग मशीन की दोनों मोटर ख़राब क्यों होती हैं, किस लिए होती हैं, इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी दी जाएगी। जैसे कि आप ये वॉशिंग मशीन देख रहे हैं, ये सैमसंग कंपनी की ओल्ड वर्जन वॉशिंग मशीन है। देखा जाए तो ये वॉशिंग मशीन सबसे ज़्यादा मज़बूत है। इसी तरीके से एक एलजी में वॉशिंग मशीन आती है, वो भी टीन बॉडी में होती है, लेकिन ये दोनों वॉशिंग मशीनें बहुत ज़्यादा मज़बूत हैं, क्योंकि ये जो मशीन हमारे पास आई है ये पहले से ही किसी ने खोल रखी थी। और यहाँ पे हम इसकी दोनों मोटरें चेक करनी है, क्योंकि दोनों मोटरें इसकी ख़राब हो चुकी हैं, क्योंकि इसका गियर बॉक्स लीक था और सील भी फटी हुई थी। अगर देखा जाए तो वॉशिंग मशीन में सिर्फ बॉडी बची हुई है और कुछ भी नहीं है। इसकी दोनों मोटरें खोलने के बाद आगे का प्रोसेस होगा, क्योंकि हम इसकी मोटरें रिपेयर नहीं करते हैं और ना ही इनमें ज़्यादा कुछ खुजली करते हैं, और हम सीधी इसमें नई मोटरें डालेंगे, जिससे कि कुछ टाइम के लिए पार्टी को कोई दिक्कत नहीं होगी। इसकी दोनों मोटरें खुल चुकी हैं और दोनों मोटरें खुलने के बाद में हम आपको दिखाते हैं इसमें नई मोटरें कैसे चेंज करेंगे, क्योंकि पुरानी मोटरों पे से पुली है और इसका क्लिच है, ये खोल लेंगे और इनको चेंज करेंगे, क्योंकि नई मोटर के साथ सारा सामान नहीं आता है। कि क्योंकि हमें पुरानी मशीन की पुली है, गियर बॉक्स है, इसका सभी कुछ खोलना पड़ेगा। और इसमें पीछे की साइड में कील लगा के इसकी पुली को घुमा लेते हैं, जिससे कि निकलने में आसानी होती है। कुछ लोग इसको ठोक के निकालते हैं, तो जिसकी वजह से इसके बुश जो होते हैं वो चिपक जाते हैं। है तो ये ख़राब, लेकिन ठोक के भी निकाल लो, लेकिन फ़ायदा क्या, जब आराम से निकल जाए तो आराम से ही निकाल लेना चाहिए। ये देखिए, आराम से इसकी पुली निकाली जा रही है। पुली निकलने के बाद में इसका क्लिच सेट खोल लिया जाएगा। अगर आपको भी कोई जानकारी और चाहिए, वॉशिंग मशीन से रिलेटेड हो, फ्रिज के रिलेटेड हो या एसी से रिलेटेड हो, तो आप हमें कमेंट भी कर सकते हैं। और आप हमारे चैनल पे विज़िट करके हमारा नंबर भी प्राप्त कर सकते हैं। हमें फॉलो करते रहिए, हमारी वीडियो को शेयर करिए, लाइक करिए, जिससे कि हम आपको दिखाते रहेंगे किस तरीके से रिपेयरिंग करना है। लेकिन आप बिल्कुल अगर नए हैं, इसके बारे में कुछ नहीं जानते, तो इसके साथ छेड़छाड़ ना करें। ये क्लिच सेट के लिए इसमें 3 पेच आते हैं लगे हुए। क्लिच सेट को खोल लेते हैं। क्लिच सेट इसलिए लगाया जाता है कि जब हम, देखा होगा कि ढक्कन उठाते हैं स्पिन का, तो हमारी मशीन रुक जाती है। वो इसी क्लिच का कमाल होता है, क्योंकि इसका कांटेक्ट उस ढक्कन से किया जाता है, जिससे कि हमारी वॉशिंग मशीन में ब्रेक लग जाता है। क्योंकि इस स्पिन मोटर पे ये पॉलीथीन जो लगी हुई थी वो लगा देंगे, क्योंकि पार्टी का कहना है कि भाई पॉलीथीन लगा देना, कि हमारी मशीन में पता नहीं पानी कहाँ से आ जाता है। तो हमने कि नहीं लगाएंगे, फिर भी उसने बोले नहीं लगा देना। तो हमने ठीक है भाई, आपको जैसा अच्छा लगे वैसा आपका काम। और ये देखिए, अब नई मोटर पे क्लिच सेट कस लेते हैं पहले, फिर उसके बाद में इसमें पुली लगाएंगे। भाई हमारी दुकान ऑन रोड है, क्योंकि इसमें जो गाड़ियों की आवाज़ आ रही है तो वो ऑन रोड पे ही दुकान रहती है, क्योंकि हम लाइव वीडियो
और ऑडियो दोनों साथ में ही बनाते हैं। ऐसा नहीं कि बाद में ऑडियो डालो बाद में वीडियो डालो, ये पूरी वीडियो हमारी साथ साथ बनती रहती है और साथ साथ कमेंट भी दिखाते रहते हैं। ये देखिए इसका लास्ट पेच है वो लग जाएगा, और पेच लगने के बाद में फिर हम इसकी वॉश मोटर पे ही पुली लगाने को है, पुली लगा देंगे। देखिए तीनों बोल्ट बढ़िया से टाइट कर दिए गए हैं। कुछ लोग होते हैं इसका क्लिच सेट हटा के फेंक देते हैं, तो उससे ये रहता है कि मोटर फिर अपने टाइमर के ही हिसाब से रुकती है, लेकिन जब रुकती है तो वो थोड़ा सा बैलेंस मार के रुकती है। अगर हमारा क्लिच सेट लगा हुआ है तो हमारी जो मशीन रुकती है तो वो इधर उधर टकराती नहीं है, आराम से रुक जाती है। ये देखिए इसकी पुली भी लगा दी गई है। पुली लगाने के बाद में ये मोटर हमारी स्पिन वाली तैयार हो जाती है। उसके बाद हमें बॉस मोटर को भी तैयार करना है। ये देखिए बॉस मोटर की पुली लगा दी गई है, बॉस मोटर तैयार हो जाएगी। बस बॉस मोटर में कुछ नहीं होता है, खाली एक पुली होती है, उसको आराम से लगा के और फिट कर दो, क्योंकि इसका गैप मिलाना बहुत ज़रूरी होता है। अगर गैप नहीं मिलाओगे तो ऊपर नीचे हो जाएगी। इसमें 10 नंबर की गोटी लगती है। बोल्ट तो 12 नंबर का होता है, चूड़ी जो होती हैं वो 12 नंबर की होती हैं, लेकिन जो इसके आगे चाबी लगाने का जो देते हैं वो 10 नंबर की चाबी का देते हैं। तो यहाँ पे चाबी नहीं लगेगी, यहाँ पे टामी लगेगी, तो ये टामी का ही यूज़ करें। इसकी कपलिंग रबड़े लगा लेते हैं, क्योंकि कपलिंग रबड़े अगर नहीं लगाएंगे तो मशीन में से खटर पटर की आवाज़ आएगी। कपलिंग रबड़ों का यही काम होता है कि मशीन को साइलेंट रखना। थोड़ी सी रबड़े इसकी फट गई हैं, क्योंकि मशीन काफ़ी पुरानी है, फर्स्ट टाइम इसकी मोटरें बदली जा रही हैं। ये देखिए अब मोटरें इसकी लगा लेते हैं। सबसे पहले हम इसकी स्पिन मोटर लगाते हैं। कुछ लोग बिना मशीन खोले लगाते हैं तो उसमें सेटिंग बढ़िया से नहीं हो पाती है, क्योंकि कहीं मशीन का थोड़ा बहुत तिरछापन आड़ापन रहता है। इसलिए मशीन जब भी कसें, मोटर को जब भी कसें मशीन में, तो पूरी मशीन खोल के कसें, जिससे कि बढ़िया तरीके से इसकी मोटर कस जाती है। देखिए मोटर लगभग कस चुकी है। जब तक आप लोग हमें कमेंट करके बताएंगे नहीं आपको किस तरीके की वीडियो चाहिए, आपकी क्या परेशानी है, तो हमें पता कैसे चलेगा। प्लीज़ हमें बताते रहिए, कमेंट करते रहिए कि आपकी क्या परेशानी है, और हमारे चैनल पे विज़िट करिए, वहाँ पे आपको हमारा नंबर भी मिल जाएगा और हमसे कांटेक्ट कर भी सकते हैं, कॉल करके पूछ भी सकते हैं कि हमारी ये परेशानी है, तो उसमें हम आपकी पूरी मदद करते रहेंगे। ये देखिए पूरी तरीके से मोटर कस गई है। इसके बाद हम इसकी बॉस मोटर को कस लेते हैं। ये देखिए बॉस मोटर को लगा दिया गया है। लगाने के बाद में इसको बढ़िया से कस लेंगे, जिससे कि इसकी कपलिंग रबड़ों का ख़ास तौर से ध्यान रखा जाता है कि कपलिंग रबड़े अगर ठीक तरह से नहीं बैठेंगी तो मशीन आवाज़ करेगी। तो आवाज़ करेगी तो पार्टी यही कहती है कि हमारी मशीन घुर्राटा बहुत देती है। तो घुर्राटा देने का यही कारण होता है कि उसकी कपलिंग रबड़े वगैरह ठीक से नहीं बैठी हुई होंगी, या बैलेंस आड़ा टेढ़ा होगा, तब भी हमारी मशीन आवाज़ करती रहेगी। इसलिए सबसे पहले इसकी कपलिंग रबड़ों का ध्यान रखते हैं, और कपलिंग रबड़े अगर ठीक से बैठी हुई नहीं है तो आवाज़ करती रहेगी।
ये देखिए इसके बोल्ट लग गए हैं लगभग। उसके बाद में मशीन का जो टप है वो टप डाल दिया जाएगा। हमारी शॉप बाईपास रोड नवाबगंज, पिन कोड है 262406। अगर आपकी कोई परेशानी है, आपकी कोई प्रॉब्लम सॉल्व नहीं कर पा रहा है, तो आप हमारी दुकान पे आके विज़िट कर लेते हैं। ये देखिए कैपेसिटर है। ये एक ही कैपेसिटर में 2 कैपेसिटर होते हैं, एक 5 का होता है, एक 10 का होता है एमएफडी में। तो जो 10 एमएफडी का होता है वो हमारा वो उस पर बॉश मोटर पे लगता है, और जो 5 का कैपेसिटर होता है वो हमारा स्पिन मोटर पे लगता है, क्योंकि बॉश मोटर में दोनों रनिंग होती हैं। और स्पिन मोटर में एक रनिंग होती है। इसमें जो आप पीला वाला तार देख रहे हैं, ये इसका स्टार्टिंग का है, और इसका जो वाइट वाला तार है वो कॉमन है, और इसका जो ब्राउन तार है वो इसकी रनिंग होती है। और बॉस मोटर में जो देख रहे हैं आप, पर्पल है, येलो है और वाइट है। तो इसका वाइट वाला जो है वो कॉमन है, और येलो और पर्पल इसकी रनिंग होती हैं दोनों, जिससे कि मशीन हमारी उल्टी पुल्टी चलती है। क्योंकि आधे तो इसके कनेक्शन हो ही चुके हैं, आधे कनेक्शन जो रह गए हैं वो हमारा जब टप डाला जाएगा तो उससे हमारे आधे कनेक्शन हो जाएंगे। ये हमने इसका टप डाल दिया। टप डालने के बाद में इसकी पूरी फिटिंग की जाएगी और इसकी वायरिंग भी की जाएगी, और बाद में आपको चला के भी दिखाया जाएगा कि हमारी मशीन ठीक तरीके से वर्क कर रही है या नहीं कर रही है। इसके सभी ऊपर के टाइमर के तार देख लेते हैं कौन सा किसका तार है, जिससे कि हमारी परेशानी सारी ख़त्म। जो इसका येलो तार है वो स्पिन मोटर की रनिंग है, जो ऊपर से सप्लाई आई हुई है। और इसमें एक पर्पल कलर है, वो वॉश मोटर की रनिंग है। और एक येलो कलर है, वो भी वॉश मोटर की रनिंग है। और एक इसमें वाइट कलर है, वो बज़र का है, जो बज़र पे सप्लाई जाती है। जो टाइमर पूरा होने पर जो बज़र बजता है वो उसका है। बाकी देखने के लिए हम थोड़ी सी मशीन को खोल लेते हैं और आपको दिखा देते हैं कौन सा तार कहाँ गया हुआ है। ये देखिए हमने पूरी मशीन को खोल के इसके तार अलग अलग कर लिए। ये हमारा ये कॉमन तार है जो बज़र के लिए दिया गया है। ये लाल है, ये बंद है इसका। ये दोनों बास की रनिंग है। ये येलो ब्लू तार है, ये ब्लू स्पिन की रनिंग रहती है। ये वॉश की रनिंग है। उसके बाद में टाइमर की जो कॉमन होती है, वो टाइमर की कॉमन हम इसकी मेन लीड पर लगा देते हैं। मेन लीड से जब लग जाएगी तो पूरी मशीन की जो सप्लाई है वो टाइमर के द्वारा ही चलती है।
और जैसे ही हम टाइमर घुमाते हैं मशीन हमारी काम करना शुरू कर देती है। ये देखिए मोटर, हमारी वॉश मोटर चलने लगी है। ये हमारी लगभग वायरिंग का काम पूरा हो चुका है। अब इसकी पूरी जो जितने भी हमने इसके नट वेल्ट खोले थे वो सब सही कर देते हैं और इसकी बेल्ट जो है बेल्ट भी लगा देते हैं और इसका बाद में क्लिप भी सेट कर दिया जाएगा और जितनी हमने वायरिंग की है उन पे सब पे टेप लगा देते हैं। बढ़िया तरीके से अगर टेपिंग कर दी जाए तो इसमें करंट लगने की संभावना नहीं रहती है। कंपनी तो इसमें लॉक लगा के देती है, भाई मार्केट से लॉक नहीं मिल पाती तो हमें टेप से ही काम चलाना पड़ता है। तो इसमें वायरिंग टेप लगा के बढ़िया करके सभी तारों को पैक कर देते हैं। आप लोगों को हमने पूरी वीडियो में दिखाया मोटरें किस तरीके से निकालना है, किस तरीके से लगाना है और कोई गलती नहीं करना है। ये इसका लास्ट में स्पिन का ड्रम डाल दिया जाएगा और डालने के बाद में फिर मशीन को चला के देखा जाएगा। क्योंकि ये ड्रम डालते समय सबसे मेन ध्यान यही रखना पड़ता है कि हमने जो ड्रम डाला है तो वो इसकी बफर में ही डाला है कि इधर उधर अगर डाल दिया तो हमारी मशीन की बफर सील फट जाएगी। अब ये देखिए मशीन हमारी बिल्कुल कंप्लीट हो गई है और ये हमारी वॉश मोटर चल रही है। ये देखिए स्पिन भी हमारा वर्क कर रहा है, ठीक है। और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पे विज़िट करें, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अपनों को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करते रहें। थैंक यू।